अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त आपका होस्ट अब्दुल्ला रुमान की हाल चाल है? मिठे हो ठीक हो, सेहत तबीयत ठीक है? मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला तुहानू अपने ज़मान च रखे। अच्छा जी मिठे हो, अज का काम है वे कि असा जड़ा नहीं अपना फार्म तकरीबन 1.5-2 महीने पहला ये अंदर लाई आई क्रेन तो ये साइडा तो खुदाई कराई आई, बन्ना से मिट्टी लवाई आई ना। तो अज वारी आ गई है साढ़े ट्रैक्टर की। तो हूँ जड़ा ना ये बन्ना नाल मिट्टी लाते पे चाचू दी शान ट्रैक्टर उत्ते बैठे हैं तो वही चला रहे हैं। तो हूँ थोड़ी देर बाद मैं भी चाचू ना मैन भी चलान दो, नाले तुम मेरी ड्राइवरी वेख्या पर मैं किहो जा ट्रैक्टर चलाना वा। चाचे तो हूँ मैं चलना वा ट्रैक्टर उत्ते। तो हूँ मैं चाचू शान ने आख्या बा मोबाइल फड़ो तो हूँ मैं चलाना है। लो चाचू चाचे तो हूँ मैं आ गया वहाँ थले। तो हूँ चाचू हरी बह गए। तो हूँ जरा नहीं तुम कमेंटा ही मैं दसना मैं किहो जा ड्राइवर हाँ, तो ट्रैक्टर में चलाना होंगे या नहीं। 510 बिलारस रूसी। बाकी मीठे आओ तो वीडियो टाइम लैप्स पे देखो बस ट्रैक्टर किहो जा वर्क कर रहा है तो किहो जा बन बना रहे हैं। ठीक है लो जी मिठे हूँ मेरी वारी आ गई है। चलो जी लो जी मिठे आओ 2-3 घंटे मेहनत करने तो बाद साडा फिश फार्म रेडी हो चुका है। तो हूँ असें जड़ा ना पानी भी छड़ दिता है, मोटर पिछे चल रही है। चारों बंद जड़े भी बराबर हो गए तो बिच भी कड़ा मार छड़िया। तो इंशाअल्लाह ताला कल जड़ा असी ये मच्छी का बच्चा पावांगे जड़ा असां पिछे तलाब रखे है।
ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸਾਂ ਮੱਛੀਆਂ ਕੱਢੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 200-250 ਦਾਣਾ ਅਸਾਂ ਰੱਖ ਲਿਆ ਬੱਚਾ ਉਹ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਕੁਝ ਅਸਾਂ ਮੁੱਲ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ जितने असा मोल लैन जाना वो वीडियो भी मैं अपनी यूट्यूब चैनल पर अपलोड करसा ते बाकी फिर उम्मीद करसा बा आज का व्लॉग तो अच्छा लगा होना है। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को कर दो सबसक्राइब, बेल आइकन का बटन दबा दो ताकि तुहाडे वास्ते अच्छी तो अच्छी वीडियो लैके हाज़र होवां। अल्लाह हाफिज़।